guys, today is my last day in Manali and today we have planned to trek Bijli Mahadev. For that I'm ready, wearing on my lowers and everything, and let's see how it goes. I will show you the glimpse, each and every glimpse and the pit stop, and I will try to provide as much information as I can so that it will be easier for you if you want to come and have a glimpse of Bijli Mahadev. It is one of the most beautiful and serenic views of Himachal, and it is an off-road destination. Bijli Mahadev is one of the sacred temples of the Indian state of Himachal Pradesh. It is located at an altitude of about 2460 meters in the Kullu Valley. Bijli Mahadev is one of the excellent temples in India. Located 22 km from Kullu across the Beas River. It can be approached by the rewarding trek of 3 km, or you can take the off-road and go with bike or 4x4 gypsy. A panoramic view of Kullu and Parvati Valley can be seen from the temple. The 60 feet high staff of Bijli Mahadev temple glisten like a silver needle in the sun. In this temple of lightning, it is said that the tall staff attract the divine blessing in the form of lightning. It is believed that the priest of the temple has to restore the Shiva Linga placed inside the temple using butter and sattu after every lightning, as it shattered to pieces with flash of lightning. I have started my journey from Naggar, and my first pit stop will be Jana waterfall, where I'll stop at Mani Ramji Ka Dhaba, which is one of the most famous dhaba and the only dhaba in there which serves typical Himachali food. After sitting there for a while and having the delicious food, I will start my journey to Bijli Mahadev. ये जो मैन किंग है, मालिक है। ही इज द ओनर ऑफ दिस मनीराम ढाबा। आपका नाम क्या है? मनीराम आपका ही नाम है। और ये आप यहाँ पे थाली में क्या क्या देते हैं? थाली में आपको मक्की का रोटी, सरसों का साग, लाल चावल, राजमा, कड़ी, गुड़, घी, चटनी, अचार, खीर और लोकल सिद्धू प्योर वेज थाली बना के देते हैं। और जना वाटरफॉल क्यों फेमस है? ये इसी लोकल खाने के लिए फेमस हो गया जी। जैसे आप लोग आए, आपके साथ कोई वहाँ जाके आप दूसरे को क्या नाम कर रहे हैं, इस करके मतलब नेट को निकाल के लोग देख रहे हैं और इसी लोकल फूड के लिए यहाँ पे आते हैं। और एकदम नगर से लेकर शांति और जंगल है जी, इसलिए बिल्कुल शांति के लोग यहाँ पे आते हैं। और आपकी एक थाली कितने की है? ये 150 की थाली है जी, इसमें 11 आइटम जाता है। 11 आइटम रहता है। और यहाँ पे आप कितने साल से हैं? मेरे को आज 20 साल हो गए जी। और जब से भी खाना तैयार करते हो तो पूरा आग में तैयार किया जाता है जी। सब कुछ लोकल होता है, सब कुछ शुद्ध होता है, प्योर ऑर्गेनिक, बिल्कुल बिना स्प्रे और बिना खाद होता है। दिस इज द किचन वेयर दे प्रिपेयर द फूड and these are prepared by the little women, the family member basically. Always come here and do some fun activities like zip line, but I was more interested in trekking to Bijli Mahadev. तो आपके आराम से पहुँचेंगे। और रास्ता बहुत खराब है। नहीं, कोई चक्कर नहीं। यहाँ से सीधा जाता है, नीचे कुल्लू जाते हैं, वहाँ से पैदल है। लेकिन वहाँ से जाके आपको बिल्कुल क्या मिलेगा। मेरा नाम बुद्धराम कमांडो है। मेरा ढाबा नहीं है मैम, ये जिप लाइन है अपनी। अच्छा। इस जिप लाइन पे हम जाते हैं, यहाँ से आगे जो पेड़ है वहाँ तक भेजते हैं। वहाँ से लेकिन ट्रैकिंग करके आना पड़ता है इधर को। अच्छा। लेकिन हम यहीं रहते हैं, इसी विलेज में रहते हैं, जाना गाँव में रहते हैं हम। अच्छा। और बिजली महादेव क्या है? बिजली महादेव में मतलब बिजली महादेव का मंदिर है। और वहाँ पर ऐसा कि एक घड़ा है। जो क्या घड़ा होता है उसको मक्खन से जोड़ देते हैं। जैसे बिजली कड़कती है ऊपर से, बिजली कड़कती है तो मतलब उस पे गिरती है घड़े पे। जैसे वो घड़े पे गिरते तो पूरा घड़ा फट जाता है। और इसके पीछे का महत्व क्या है, क्यों ऐसा होता है और उससे क्या होता है? क्योंकि ऐसा है कि अब उतनी स्टोरी तो मैं जानता नहीं हूँ, लेकिन सुनने में ऐसे आई है कि मतलब उसकी माँ ने भोलेनाथ को श्राप दिया था। तब वो बिजली कड़के जो है वहाँ उस घड़े में पड़ती है। जैसे घड़े के टुकड़े इकट्ठे करके लाएंगे, उसमें मक्खन डालेंगे तो दूसरी बारी पूरा का पूरा झुक जाता है। और उससे ये भी तो कहते हैं कि ये महादेव शंकर इसलिए वहाँ बिजली गिराते हैं ताकि ये जो गांव है और ये जगह है वो हमेशा उसे सुरक्षित रहती है। हाँ, लेकिन ऐसा है कि यहाँ से उसकी तो हमारे को पूरा आशीर्वाद है। उसको तो हम जैसे क्या मतलब हमारे घर की तरह जैसे कि घर में रहते हैं। लेकिन मतलब ऐसा है कि इससे जो भूत प्रेत होता है वो भी दूर हो जाता है। और यहाँ पे भूत प्रेत का कुछ है, दिखते हैं? लेकिन अब तो नहीं है, लेकिन आज से कोई
40 साल पहले काफ़ी लोग बोलते थे कि मतलब रात को जो है रात को नहीं चल पाते थे। अब तो टूरिस्ट का आना जाना हुआ, बहुत लोग आते जाते हैं, इस कारण से कुछ नहीं है। पहले वीरान जगह होती थी यहाँ पर, उस टाइम डर लगता था काफ़ी। और बारिश के दिन में मौसम कैसा हो जाता है? बारिश के दिन में यहाँ पर ऐसा होता है कि एकदम से ही बारिश आ जाती है, ऐसा नहीं है कि मतलब बादल नहीं छाएगी पहले। और फिर जाने का रास्ता कैसा जा सकते हैं बारिश में? बारिश में मतलब बहुत दिक्कत होगी क्योंकि बाइक जो है बाइक नहीं चल पाएंगे। और आप लोग का यहाँ पे कैसे रहता है, मतलब सब कुछ लाते जाते कैसे हैं चीज़ें और कैसे रहते हो? मंदिर की देखभाल कौन करता है? वहाँ पर पुजारी है मंदिर का, और वो वहीं रहते हैं? वो वहीं रहता है। अच्छा। और मतलब दूसरी बात ये है कि यहाँ से जो यहाँ रोड होता है, रोड से जाते हैं हम, रोड से मतलब हम सामान नीचे से लाएंगे, शहर से लाते हैं, जीप में डाल के लाते हैं। जैसे का कट्ठे लाते हैं, 3 महीने का कट्ठे राशन लाना पड़ता है। और उसके बाद जैसे ही बर्फ आती है तो 2 महीने हमारा यहाँ पर बंद रहता है। यहाँ रहना अच्छा लगता है, मज़ा आता है? हाँ, लेकिन ऐसा है कि हम रोज़ रहते हैं, लेकिन उतना मज़ा तो हमको तो नहीं लगता। जैसे कि आप लोग आएंगे तो आप लोगों को ज़्यादा मज़ा आ जाएगा जब बर्फ़ आएगी तो। लेकिन हाँ, बर्फ़ तो बस अब जैसे क्या 10-12 दिन में कभी भी आ सकती है, इसमें कोई पता नहीं है क्योंकि दिन को मौसम साफ होता है कभी, लेकिन ऐसा हो जाता है कि मतलब शाम को जो है बर्फ़ आ जाती है, सुबह को 3 फुट बर्फ़ पड़ जाएगी। थैंक यू भैया। From Jana waterfall, Bichli Mahadev is around 18 km through bike or gypsy, but you should be very much careful before even thinking of going this route, because this is a total off-road destination and the roads are too bumpy and in worse condition. Here the roads are too bumpy. Basically, it is an off-road. It's just a passage created by the travelers and the locals. It can be life-threatening when it's raining or snowing, so you should be very much careful before planning the trip to Bichli Mahadev through bike or gypsy. बहुत ही खराब। हाँ, ये जो मिट्टी है ना, ये बहुत बहुत ही ज़्यादा ज्यादा स्लिपरी slippery है। हाँ, फिर कैसी फील आ रही है? मज़ा आ रहा है? बहुत मजा आ रहा है। It's a thrilling experience, isn't it? शिव कैलाशों के वासी, दौड़ी धारों के राजा, शंकर संकट हरणा, शंकर संकट हरणा। Words will fall shorter if I explain you the beauty of this place. It is so mesmerizing, eye-pleasing, soothing. I cannot explain you in words. It was the best experience till date of mine, and I will suggest you do come and have a visit to Bichli Mahadev.